kids, welcome to our fun learning videos। आज हम जानेंगे 20 बर्ड्स के नाम इंग्लिश और हिंदी में और उनके कुछ इंटरेस्टिंग नए फैक्ट्स भी। चलिए शुरू करते हैं। ये देखो बच्चों, ये है स्वान। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। हंस ज्यादातर पानी में रहना पसंद करता है। Swans swim gracefully. In Hindi, we call it hunts. Swans swim gracefully. ये देखो बच्चों, ये है वल्चर। वल्चर को हिंदी में गीद कहते हैं। गीद बहुत ऊंचाई पर उड़ सकता है। In Hindi, we call it गिद्ध। ये देखो बच्चों, ये है किंगफिशर। हिंदी में इसे राम चिरैया कहते हैं। राम चिरैया पानी में छलांग लगाकर मछली पकड़ती है। In Hindi, तो राम चिरैया। ये देखो बच्चों, ये है हॉक। हॉक को हिंदी में बाज कहते हैं। बाज हवा में शिकार देख सकता है। ये देखो बच्चों, ये है पेंगुइन। पेंगुइन ठंडी जगहों पर रह सकता है। Hi kids, I'm a penguin. Penguins love the cold and sliding on ice. It's so much fun. ये देखो बच्चों, ये है वुडपीकर यानी कठफुरवा। कठफुरवा की चोंच बहुत मजबूत होती है। ये देखो बच्चों, ये है फ्लेमिंगो। हिंदी में इसे राजहंस कहते हैं। फ्लेमिंगो अक्सर एक पैर पर खड़ा रहता है। ये देखो बच्चों, ये है क्रेन। इसे हिंदी में सारस कहते हैं। सारस एक पैर पर खड़ा रह सकता है। In Hindi, we call it saras. See its long legs. It wades in the water to find food. ये देखो बच्चों, ये है कुक्कू यानी कोयल। कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती। ये देखो बच्चों, ये है रोस्टर। इसे हिंदी में मुर्गा कहते हैं। मुर्गा सूरज निकलने से पहले आवाज देता है। Rooster standing on the fence. It's called मुर्गा and hen. ये देखो बच्चों, ये है hen। hen को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गी अपने चूजों की अच्छे से देखभाल Look करती at the है। hen. It's walking on the farm. hen को मुर्गी कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है गूज। इसे हिंदी में हंस कहते हैं। हंस हमेशा झुंड में रहता है। ये देखो बच्चों, ये है डक। डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं। बत्तख के पंखों पर पानी नहीं टिकता। बच्चों, ये है आउल। इसे हिंदी में उल्लू कहते हैं। उल्लू अपना सिर बहुत ज्यादा घुमा सकता है। बच्चों, ये देखो, ये है ईगल। इसे हिंदी में गरुड़ कहते हैं। गरुड़ आसमान में बहुत देर तक उड़ सकता है। ये देखो बच्चों, ये है पीजन यानी कबूतर। कबूतर बहुत ऊंचाई तक उड़ सकता है। ये देखो बच्चों, ये है पीकॉक। इसे हिंदी में मोर कहते हैं। मोर बारिश के मौसम में ज्यादा नाचता है। Look, the peacock is opening its feathers. It's called more in Hindi. So beautiful. ये देखो बच्चों, ये है पैरोट। हिंदी में इसे तोता कहते हैं। तोते के पैर पेड़ की टहनी मजबूती से पकड़ सकते हैं। Wow, so colorful. ये देखो बच्चों, ये है क्रो। हिंदी में इसे कौवा कहते हैं। कौवा अपने खाने को छुपाकर बाद में ढूंढ लेता है। Saying caw. In Hindi we call it koa. ये देखो बच्चों, ये है स्पैरो यानी गौरैया। गौरैया एक दिन में कई बार दाना खाती है। Sparrow, गौरैया। In Hindi, we call it hunts. वाह बच्चों, आपको ये बर्ड्स के नाम और फैक्ट्स अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट लर्निंग वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।